दोस्तों नमस्कार, आपका डॉक्टर एस के मीना यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम बेसिकली घुटनों के दर्द और दूसरे शरीर में जो दर्द होते हैं जॉइंट्स के, उसके बारे में बात करेंगे। आप देखते हो कुछ लोग कहते हैं आपके पैरों का, घुटनों का ग्रीस खत्म हो गया है। तो ग्रीस क्या है? ग्रीस क्या है? एक चिकनाई होती है इसमें और एक लसलसा पदार्थ होता है। जब वो साइडों को आ जाता है और जैसे हमारा मूवमेंट होता है तो बीच में तो रहता नहीं है, उसमें लुब्रिकेशन कम हो जाता है और साइडों को आने से वो जम जाता है और जब मूवमेंट करते हैं तो वो आपस में हमारे जॉइंट्स भिड़ते हैं, अटैच होते हैं और कट कट की आवाज़ आती है और इसको हम आम भाषा में कहते हैं कि पैरों का ग्रीस खत्म हो गया है। जब ऐसी स्थिति आती है तो यानी जोड़ों में, घुटनों के जोड़ों में सूजन आ जाती है, दर्द रहता है, लालपन रहता है, मूवमेंट जब हम करते हैं तो उसमें भी प्रॉब्लम आती है। अक्सर कर ये उन लोगों को अधिक होता है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देते हैं, रेसलर हो गए और एक्सरसाइज करते हैं, या कुछ जैसे मैं कनाडा में था तो वहाँ पर लोगों को खड़े होकर काम करना पड़ता है, तो 8-8 10-10 घंटे वो खड़े होकर काम करते हैं, पूरी बॉडी का वेट रहता है, तो उससे ये प्रॉब्लम आती है। दूसरी ओर इसकी जस्ट विपरीत, जो लोग काम नहीं करते, बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं करते, घूमते फिरते नहीं हैं, उनको भी ये प्रॉब्लम आती है। उनके भी जोड़ों में दर्द होता है, सूजन आती है और उनके घुटनों में भी इस तरह की आवाज़ आने लग जाती है, क्योंकि उसमें मूवमेंट नहीं है। जो हमारा ग्रीस है, हम साधारण भाषा में उसे ग्रीस ही कहेंगे, चिकना पदार्थ है, वो हिल डुल ही नहीं रहा है। तो जब तक कोई चीज़ मूवमेंट में नहीं आएगी तो उसका असर नहीं होता है। आज हम इस चीज को दो तरह से विचार करेंगे। पहला कि क्या हम ऐसी चीज खाएं, हमारी डाइट क्या हो जिससे हमारी ये ग्रीस की समस्या खत्म हो जाए, हमारा ग्रीस खत्म ना हो और जो खत्म हो गया है वो दोबारा से बनना चालू हो जाए। दूसरी, क्या होम्योपैथिक मेडिसिन्स इसको इम्प्रूव कर सकती हैं, और कर सकती हैं तो कौन कौन सी दवाएं और वो कहाँ से मिलती हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन्स को मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं हो रहा। दूसरी, डाइट को मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि वो बॉडी में बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करती हैं जिससे हमारा नेचुरल रिकवरी होती है। तो हम दोनों एस्पेक्ट्स को लेंगे। एक तरह से हम ये कह दें कि आयुर्वेदिक, जितनी भी हम खाने पीने की चीज़ें बताएंगे वो आयुर्वेदिक वाले कहते हैं कि ये आयुर्वेदिक है, तो हमें यहाँ आयुर्वेदिक और उससे कुछ नहीं लेना देना। हमें केवल ये है कि हमारी डाइट क्या होगी जिससे, और क्या दवा लेंगे जिससे हमारी ये समस्या खत्म हो। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे ये ग्रीस कम होता जाता है, जॉइंट पेन में चिकनाहट कम होती है। लेकिन आजकल हम देखते हैं कि उम्र के अलावा वैसे भी लोगों को इसकी कमी आती है। जवान लोगों के भी घुटने में इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। उसका कारण क्या है? खान पान, हमारी डाइट, हमें जो लेना चाहिए वो नहीं लेते हैं। हमारी जो स्टाइल है खाने पीने की वो भी इस चीज को प्रभावित करती है। जैसे एक धारणा है कि जो लोग खड़े होकर पानी पीते हैं उनके ग्रीस की कमी आती है। हालांकि इसका कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है, लेकिन ऐसा आयुर्वेदिक मानता है। तो अलग अलग तरह से अलग अलग सोचते हैं। अब हम चलते हैं कि हमें क्या खाना चाहिए जिससे हमारी ये प्रॉब्लम खत्म हो जाए। जॉइंट पेन या जोड़ों में दर्द या ग्रीस का खत्म होना या दर्द का होना, इसका कोई एक ही कारण नहीं होता। इसमें हो सकता है कि आपको आर्थराइटिस की शिकायत हो, कोई इन्फेक्शन हो, ओस्टियोपोरोसिस हो, बहुत सारे कारण हैं जो हमारे जॉइंट पेन को बढ़ावा देते हैं। हाँ, हम जिस फ्लूइड की बात कर रहे थे जो हमारे घुटनों के अंदर होता है, जिसे हम ग्रीस कह रहे थे, उसका नाम सिनाइवल फ्लूइड्स है। ये फ्लूइड उसमें चिकनाई पैदा करता है जिससे हमारा मूवमेंट ईजी हो जाता है। एक ऐसा भी माना जाता है कि जो लोग खट्टी चीज़ खाते हैं उनको भी ये प्रॉब्लम, खट्टी चीज़ खाने से ये चीज़ बढ़ती है, इसलिए लोग विटामिन सी तो मिलती है, लेकिन जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है उनको खट्टी चीज़ अवॉइड करनी चाहिए। जोड़ों की दर्द की समस्या को निपटने के लिए हमें हमारा क्या ग्रीस बढ़ाया जा सकता है? क्या इसको फ्यूचर के लिए मेंटेन किया जा सकता है? हाँ, किया जा सकता है। हमने दो चीज़ों की बात की है, डाइट और मेडिसिन्स। डाइट में सबसे पहले हम अखरोट को लेते हैं। हमें 3-4 अखरोट शाम को पानी में भिगोने चाहिए और सुबह जब
भूखे पेट 3-4 अखरोट को उसका छिलका निकाल के उनको ढंग से चबाना चाहिए, और उनके चबाने से हमारा ये ग्रीस 1-2 महीने में ही बढ़ जाता है। अब आप कहेंगे कि ऐसा क्या है अखरोट में जिससे कि ऐसा होता है। दोस्तों, अखरोट में हेल्दी फैट्स मिलता है, ओमेगा 3 मिलता है, विटामिन D3 मिलती है और कैल्शियम की मात्रा होती है। इस सब की वजह से हमारा घुटने का दर्द, उसकी सूजन कम होती है और उसमें स्मूथनेस आती है, और उसमें ये जो फ्लूइड है ये बढ़ता है। धीरे धीरे करके ये चिकनाई दोबारा वापस आती है। इसलिए हमें अखरोट का सेवन करना चाहिए। हम कहते हैं भाई ऐसा क्या है जो अखरोट खाना चाहिए। अखरोट का फ़ायदा अभी मैंने आपको बताया कि घुटने की कट की आवाज़, सूजन, दर्द और उसकी चिकनाई को दूर करने के लिए बहुत ज़रूरी है, और उसकी चिकनाई की कमी को दूर करने के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़, हर श्रृंगार जिसे परिजात कहते हैं, ये हर जगह मिलता है। 8-7 पत्ते हर श्रृंगार के आप लें, उन्हें कूटें और गर्म पानी में उसे उबालें। जब बहुत कम पानी रह जाए उसे छान कर ठंडा कर दें और उसे पिएं। उससे हमारे ये जोड़ों की दर्द की समस्या और जो हमारा ग्रीस खत्म हुआ है इसकी समस्या में बहुत इम्प्रूवमेंट होता है। हाँ, कई बार नहीं होता है तो आप हर श्रृंगार के पत्तों का चूरन बना सकते हैं, या हर श्रृंगार के पत्ते या उसका चूरन मंगा सकते हैं। आप 1-2 चम्मच पानी में, या आप ऐसा करें, ये अलग ना करके आप चाय में ही उसकी 1 चम्मच डाल दें। अदरक डलती है चाय में। अदरक और हर श्रृंगार जब दोनों मिलते हैं तो ये एक रामबाण औषधि होती है हमारे फ्लूइड को बढ़ाने में और दर्द को कम करने में, और हमारे मूवमेंट में आसानी होती है, खट की आवाज़ कम होती है। इसलिए दूसरी चीज़ हमारी हर श्रृंगार हुआ, जिसे परिजात भी कहते हैं। हर श्रृंगार को एंटी इन्फ्लेमेटरी, पेन किलर और एंटीऑक्सीडेंट भी कहा जाता है। तो इन तीनों चीज़ों को ये इम्प्रूव करता है, तो नेचुरली इसका अपना फ़ायदा है, ये हमें लेने में कोई बुराई नहीं है। तीसरा है नारियल का पानी। हमें रोज़ाना नारियल का पानी पीना चाहिए। 1 नारियल का पानी अवश्य पीना चाहिए। उससे हमें काफ़ी मिनरल्स और विटामिन मिलते हैं, और इसकी समस्या जो कट की आवाज़ और ग्रीस की समस्या, या इसमें इम्प्रूवमेंट होता है, क्योंकि इसमें नारियल पानी में F-अल्कोहल होता है जो हमारी सूजन को कम करता है, इन्फ्लेमेशन को कम करता है और हमारे ग्रीस को बढ़ाता है। नारियल के पानी में कैल्शियम और विटामिन D भी बहुत मात्रा में मिलती है, और आप समझ सकते हो हड्डियों के लिए कैल्शियम कितना ज़रूरी है, और विटामिन D तो आप जानते ही हो, बॉडी के संपूर्ण उसको चलाने के लिए विटामिन D बहुत आवश्यक है। हालांकि विटामिन D के लिए सन बाथ भी लेना काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो विटामिन D3 और ये सन बाथ, 1 घंटा आप धूप में घूमते हो या धूप लेते हो, उससे भी आपकी विटामिन D की बहुत पूर्ति होती है। मशरूम से भी विटामिन D मिलती है हमें, और जो फिश खाते हैं उससे भी हमें विटामिन D मिलती है। तो इसलिए विटामिन D हमें लेना चाहिए। हाँ, शाम को सोते समय आप दूध लेते हो तो 1 गिलास दूध लेते हो, उसमें भी हमें विटामिन D और कैल्शियम की मात्रा काफ़ी अधिक मात्रा में पाई जाती है, वो हमें लेना चाहिए। और जिन लोगों का वजन बहुत ज़्यादा है उनको अपना वजन कम करना चाहिए। तो दोस्तों, ये हमारा खाने पीने का एक सिस्टम मैंने बताया है, इसको हमें फॉलो करना चाहिए। और दूसरी ओर होम्योपैथिक मेडिसिन से, जिसमें रेस्टॉक्स हो गया, बेलाडोना हो गया, और बहुत सारी मेडिसिन हैं जिनका कितनी मेडिसिन का नाम लूँ मैं, वो सारी की सारी इसके लिए ज़रूरी है। करीब 8-10 मेडिसिन ऐसी हैं होम्योपैथी में जिनका एक कॉम्बिनेशन बनाया जाए तो वो बहुत लाभदायक होता है। मैं अक्सर स्पार्क्स इंडिया वालों की जॉइंट पेन, कट की आवाज़ आना और आर्थराइटिस, उनकी दवा मैं देता हूँ पेशेंट्स को, और वो 2 पार्ट में होती है। बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, एक तेल होता है उनका और दवा होती है, 600-700 रुपये की होती है, 25 दिन की दवा, कोरियर से वो COD कर देते हैं। मैंने ये महसूस किया है कि 3 महीने के अंदर ये जोड़ों का दर्द
कट की आवाज़ हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उसमें भी इसी तरह की चीज़ों से बनी हुई है वो। और होम्योपैथी और आयुर्वेदिक में क्या है कि आयुर्वेदिक में एक तरह से गोट पीट के दवाओं को देते हैं और होम्योपैथी में उसको एक रिफाइंड करके उसका एक्सट्रैक्ट निकाल कर देते हैं। बहुत ज़्यादा मतलब कंसंट्रेटेड फॉर्म में होती है वो। इसलिए हमें खाने पीना पर एक साइड को बल दें, दूसरी ओर हम होम्योपैथी मेडिसिन चालू कर दें। 3 महीने के अंदर ये बीमारी आपकी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। नहीं तो कई बार क्या है कि घुटने रिप्लेसमेंट और बहुत सारी समस्याएं आ जाती हैं, उनसे हमें बचना चाहिए। मैं ये नहीं कि नहीं कराना चाहिए, वो इमरजेंसी है तो कराओ, लेकिन जहाँ तक बच सको हमें बचना चाहिए। जब हम होम्योपैथिक दवाइयाँ और खाने पीने से ही उस चीज़ को सही कर सकते हैं तो हमें उधर जाने की आवश्यकता क्या है। थैंक यू दोस्तों। मेरा ये चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अवश्य सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों को भी इसे फॉरवर्ड करें, जिससे कि वो इसका फ़ायदा उठा सकें। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू। आपने डॉक्टर एस के मीना चैनल को बड़ी बारीकी से सुना। थैंक यू।